हेलो सभी को। तो आज मैं बना रही हूँ ठंड से बचने का उपाय। एक सुंतला को आधा भाग में कट करके आधा गैस में चढ़ा देना है और उसको लो हीट में पकाना है 10 से 15 मिनट लगा करके। इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा बेसार मिक्स कीजिए और तब तक पकाइए जब तक इसमें बुलबुला ना आए। और साइड में देखिए पूरा काला हो चुका है। अब थोड़ा सा उसको ठंडा होने के दीजिए और खाने में तैयार है। चलिए खाते हैं। एक टॉन्सिलाइटिस खांसी के लिए अच्छा होता है पर इसका टेस्ट खाने से अच्छा होता है। गला बाय बाय।